अल्लाह कह रहा है तुम्हारा लिबास है तेरी बीवी। ये बताओ मेरे और मेरे लिबास के दरमियान कोई हाइल है? मेरे और मेरे लिबास के दरमियान कोई दूसरी चीज है? तो इस लिबास के लफ्ज में अल्लाह कह रहा है कि तेरे और तेरी बीवी के दरमियान कोई दूसरा दाखिल नहीं होना चाहिए। वो चाहे माँ हो, चाहे बाप हो, चाहे वो भाई हो, वो खाला हो, वो मासी हो, जो भी हो, वो नहीं दाखिल हो